আমি শুনতে এলাম। শুনবে কি বিষয়ে বলে, কি শুনবেন? যা বলবেন তা না আমরা শুনব আপনার। আমি বলবার অধিকার না, আপনি কিছু যা বিকার হয় তাই বলুন, অধিকার অনুসারে বলুন। অধিকার অনুসারে কিছু শুনি গিরাজ্যের সম্বন্ধে অধিকার অনুসারে আমাদের যা শুনবার সেইটা। ঠিক আপনি ভালো আছেন? কালকে আমরা এখানে সকলে প্রসাদ পাইতে আসবে, আর ওর পূর্বে আধ ঘন্টা পাঁচ মিনিট আপনি এসে আমার সঙ্গে কথা বলবেন। এখন না কালকে সকালবেলা মুখম করোতি বাচালম পঙ্গুম লঙ্ঘয়তে গিরি যৎকৃপা তমহং বন্দে শ্রীগুরুং দীনতারণম। বাঞ্ছাকল্পতরুভ্যশ্চ কৃপা সিন্ধুভ্যৈব চ পতিতানাং পাবনেভ্যো বৈষ্ণবেভ্যো নমো নমঃ। নমো মহাবলন্নায় কৃষ্ণ প্রেম প্রদায়তে কৃষ্ণায় কৃষ্ণ চৈতন্য নাম্নে গৌরত্রিশে নমো। জয়তাং সুরতো গঙ্গোর মম মন্দমতির্গতি মৎসর্বস্ব পদাম্ভুজ রাধামনোরমণ। দিব্যবৃন্দারণ্য কল্পদমাধা শ্রীমদরত্নাগার সিংহাসনস্থ শ্রী শ্রী রাধা শ্রীবৃন্দ দেব পৃষ্ঠালি বিষেব্যমান স্মরামি শ্রীমান রাসরসারুহী বংশী ভট স্থিত কর্ষণ বেণুশনৈর্গোপী গোপীনাথ শ্রীষ্ণ বৃন্দাবৈ তুলসী দেবৈ প্রিয়ায়ৈ কেশবশ চ কৃষ্ণভক্তি প্রদে দেবী সত্যবত্রী নমো নমো। শ্রীকৃষ্ণ চৈতন্য প্রভু নিত্যানন্দ শ্রী অদ্বৈত গদাধর শিবাসাদি শ্রী গৌরভক্তবৃন্দ হরে কৃষ্ণ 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 হরে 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 রাম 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 হরে হরে। वस्तु को वर्णन करना दो प्रकार से संभव पर है, एक अनुभव करके और एक खाली सुन के, थियोरिटिकल एंड प्रैक्टिकल। तो भी वर्णन करना अधिकार अनुसार कर्तव्य है। डिस्क्रिप्शन अबाउट वन थिंग एनीथिंग इज ऑफ टू काइंड्स, पर्टिकुलरली स्पिरिचुअल, इन केस ऑफ स्पिरिचुअल। One can describe after religion
and other can describe only by hearing, described by others. If they are worthy of description, that is good, but unworthy persons are avoidable. This is the instruction of our Divine Masters. Avaishnava mukadgirnam putam harikathamritam sevanam naiva kartavyam sarvatsishtam yathapaya. Vaishnav, Vishnu Bhakta jo hai, uhi ka mukh se sunna hi hum log ka kalyan prada hoga. Lekin jo Vishnu Bhakta nahi hai, वो होली का वर्णन करने से भी वो सुनना नहीं चाहिए, ऐसे शास्त्र का निषेध है. कुर्मी ज्ञानी योगी उन लोग का मुख से सुनने से हम लोग का भक्ति होना मुश्किल है. भक्त का मुख से जैसा सुनने से होगा हम लोग का उद्देश्य सिद्धि, ऐसे तो अगले का मुख से सुनने से नहीं होगा, ऐसा ही बोला गया है. इसलिए हम क्या कहें, वर्णन करना तो हमारे तो अनुभव है नहीं अप्राकृत वस्तु. हमको बोलने पड़े तो हम जो सुने हैं इसी को ही हम बोलेंगे. ईश्वर करके हम कैसे बोलेंगे? How can I describe which I have not realized? I only describe the thing according to my knowledge by hearing from some other. If they are devotees, then that hearing will be devotion, and it belongs to other qualities, then the action will be according to that quality. I have been asked by Srila Maharaj to describe about Govardhana. I have not heard anything directly from my Divine Master about this point. Therefore, it is very difficult for me. Whichever I am instructed by him, by the reading, by going through the Chaitanya Charitamrita and other, and Srimad Bhagavat, that can be told, but that is without realization. What is Giriraj? I can't say. But those who have realized it already told his real qualifications or tattva. Lekin the Gaudiya Vaishnavas, particularly the followers of Sri Rupa Goswami Prabhu and other authorities, regards Govardhan as good as Krishna. But all the pastimes relating to Krishna is not visible from Govardhan. There are differences. Although both are same, this is the instruction.
In spite of that, we are instructed to worship him as Krishna himself. In what point? That Krishna took the shape of Govardhan in his pastimes when Indra was punished. Then Govardhan was no other than Krishna. But all the pastimes relating to the gopis were not shown in that state. Only he accepted the foods and other things and became visible to them that Govardhan is eating with his hands and mouth, etc. In that point, Govardhan is not a heel. He is Lord Krishna. This much we have learned from the from the pastime of Annakut. But another point there is that Radharani and other Sakhis considered him as to be the best servant of Lord Krishna. Haridasa Bharja was addressed by them. Therefore, there is a confusion to understand whether Haridas is God himself or Haridas is servant of Lord Krishna, Lord Hari. If Haridas is his real tattva, then Tulasi cannot be offered to his feet. But if he is Krishna, then Tulasi must be offered to his feet. But Mahaprabhu ordered Raghunath Das Goswami to offer Tulasi. So, and he also showed his shape that Govardhan is no other than him. He is not inanimate stone. उनका एक चेयर और लाए बैठने के लिए या कोई चीज या इसी पर बैठ जाए यू कैन कम डीएम नारायण महाराज है आई यहीं पर बैठ जाइए आइए मैं तो आपसे मिलना चाहता था धन्यवाद आप लोगों को नाम श्रेष्ठ मुनिमपि
शचीपुत्रमत्र स्वरूपम् रूपम तस्याग्रजौरीपुरी माथुरी गोष्ठवाटी राधाकुंडम गिरिवर्महो राधिका मातुवासम् प्राप्तो जस प्रतिति कृपया श्री गुरु तं नतोऽस्मि वंचा कल्पतरुभ्यश्च कृपा सिंधुभ्यैव च पतितानां पावनेभ्यो वैष्णवेभ्यो नमो महाबदन्नाय कृष्ण प्रेम प्रदायते कृष्णाय कृष्ण चैतन्य नाम्ने गौरत्विषे आज हम लोग बड़े सौभाग्यशाली हैं कि आज दूर दूरांतरों से भारत ही के नहीं केवल बंगाल या उत्तर प्रदेश के ही नहीं बल्कि विश्व के 20-25 देशों से भी अधिक के इंग्लैंड अमेरिका हॉलैंड कनाडा कोस्टा रिका ऑस्ट्रेलिया न्यूजीलैंड फिजी बाली मलेशिया ऑस्ट्रेलिया फ्रांस ब्राज़ील कोस्टा रिका Russia, you have come here from so many countries. आप लोगों ने सब सुखों को दूर कर जितने प्रकार के वैभव हैं उनको छोड़ करके आप लोग आए हैं. You have given up or all kinds of happiness and all things. Sense gratification. And you have come here in the lotus feet of Srila Giriraj Maharaj. Giriraj Maharaj ji ke aapke charnon mein aaye hain. Main wahan gaya tha. Inki alishaan bending dekhkar, inke Raj Bhavan dekhkar, Indra bhi shayad laddisht ho jaye. Aur hamara kitna hi logon ne aadar kiya. Mere prachar ke wajah se Giriraj ji ke aur Brajmandal ki mahima sunkar. हरे कृष्णा कृष्ण कृष्ण हरे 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 राम हरे राम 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 हरे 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 कृष्णा हरे कृष्णा कृष्ण कृष्ण हरे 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 राम हरे राम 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 हरे मैं दो भाषाओं में नहीं बोल रहा हूँ. मैं अंग्रेजी हिंदी में बोलता हूँ. आप इसका ट्रांसलेशन करें. He will translate afterward. तो इन लोगों में उत्सुकता हुई आने की. ब्रज की कैसी महिमा है, गिरिराज की क्या महिमा है, नंदगांव गोवर्धन बरसाना राधाकुंड श्यामकुंड भांडीर बन इत्यादि जो द्वादश वन हैं ये देवताओं के लिए भी सुलभ नहीं है. इसको सुनकर के ये सब अपने वैभवों को छोड़कर के सारे सुखों को छोड़कर नंगे पैर
और कोई कष्ट अनुभव नहीं करके सर हमारे साथ में पैदल परिक्रमा कर रहे हैं। ये गिरिराज जी को ऐसा समझिए, एक समय कृष्ण कहीं जाने की उत्तावली में थे। कृष्ण वांटेड टू गो एनीवेयर, जाना चाहते थे। राधा जी ने कहा, जी आप कहाँ जा रहे हैं? यह बातचीत हो रही है गोलोक वृंदावन में। श्री विश्वनाथ चक्रवर्ती ठाकुर जी ने अपने स्वप्न विलासामृत में लिखा है। उन्होंने कहा, मैं प्रकट वृंदावन में मैं जाना चाहता हूँ, इस पृथ्वी पर भूतल पर जाना चाहता हूँ। कभी मैं भी चलूंगी तो चलो, ये तो बड़ी अच्छी बात है। उन्होंने कहा, मैं उस स्थान पर नहीं जाऊंगी जहां पर के वृंदावन ब्रजमंडल नहीं है, जहां पर गिरिराज गोवर्धन नहीं है, जहां पर जमुना नदी प्रवाहित नहीं हो रही है, यहां पर की मानसी गंगा नहीं है, यहां पर ब्रज के और सब जो क्षेत्र है नहीं है, वहां पर मैं नहीं जाना चाहता। उन्होंने सबको ले लो, ये तो तुम्हारे, तुम तो स्वरूप शक्ति हो, तुम्हारी इच्छा से ही, मन से संकल्प करने से ये सारी चीजें चल सकती हैं। इसलिए ये जो चौरासी कोष की जो भूमि है ब्रजमंडल, ये इस पृथ्वी की चीज नहीं है, माया की चीज अंतर्गत नहीं है, कृष्ण के लीला के लिए प्रकाश करने के लिए। और जो इस जगत में भगवान को भूलकर यह समझ रहे हैं कि मैं शरीर हूं और संसार के जन्म मरण के चक्कर में लाखों कोटि वर्षों से जन्मों से ये पड़े हुए हैं, उनका उद्धार करने के लिए, अपने चरणों की सेवा देने के लिए कृष्ण स्वयं और उनके लाखों जो अवतार हैं, राम और सब जितने उनके अवतार हैं, वो स्वयं एक ही, वो समय समय पर आविर्भूत होते हैं पृथ्वी पर। यदि भगवान ना आए, उनके परिकर लोग, भक्त लोग ना आए, तो हमारे उद्धार का कोई पथ ही नहीं है। जितने भी जीव इस जगत में हैं, वो सभी, कोई माने और ना माने, सभी कृष्णदास हैं। जो इस जगत में आकर के अनुभवी गुरु से अपने तत्व को जाना, जब मैं कृष्णदास हूं, मैं चेतन आत्मा हूं, मैं संसार का यह शरीर ही केवल नहीं हूं, मैं मन भी नहीं हूं, मन से भी अतीत हूं, तो उनकी कृपा से भजन करते करते इसकी अनुभूति करेगा, मैं जड़ शरीर नहीं हूं, मैं मन नहीं हूं, मैं शुद्ध रूप में कृष्ण का दास हूं। उनको भूलने के वजह से ही इस जगत में मैं आया हूं। कोटि कोटि जन्मों से हम घूम रहे हैं, राम आए, कल्कि आए, बामन आए और कितने कितने सब अवतार आए, हमारा उद्धार नहीं हुआ, किंतु महाप्रभु जी की कृपा, श्री चैतन्य महाप्रभु की कृपा या संतों की कृपा, जैसे हो गुरु वैष्णव की कृपा से हम लोगों ने यह समझा कि हम कृष्णदास हैं, इस जगत के हम शरीर मन बुद्धि और नहीं है, यह सारी संसार हमारा नहीं है, हमारे नित्य काल का वास का स्थान नहीं है, हमको आज न कल जबरदस्ती जाना पड़ेगा। इसलिए आपको बपौती नहीं समझना चाहिए इन चीजों को। इसलिए भगवान की लीला यहां पर अवतरित होते हैं, गिरिराज जी अवतरित हुए हैं, जमुना जी अवतरित हुए हैं। जमुना नदी केवल एक गंदी नदी नहीं है, उसका ऊपर से माया के वजह से ऐसा स्वरूप दिखता है। गिरिराज जी टूटे फूटे हुए पत्थरों के ढेर नहीं है, यदि पत्थरों के ढेर रहते तो कोटि कोटि लोग इसकी परिक्रमा करके अपनी मनोवासनाओं को, अपनी मनोकामनाओं को पूर्ण नहीं कर सकते थे। इसलिए गिरिराज जी यहां पर हैं। इनकी उत्पत्ति के संबंध में मैं दो एक बातें मैं आप लोगों को सामने प्रस्तुत कर रहा हूं। श्री रामचंद्र जी का लंका जाने का पुल बंध रहा था, पुल करीब करीब प्रस्तुत हो गया था,
थोड़ा सा बाकी था। बंदर भालू कहाँ हिमालय से विंध्याचल से पूर्वी और पश्चिमी पहाड़ों से पत्थर ला रहे थे। नल्ली नुल्ली छूकर और राम नाम स्पर्श कराकर बस वो तैरने लग जाता था। पुल करीब करीब बन चुका था। इतने में रामचंद्र जी ने आदेश दिए, ये पुल बन चुका है, अब सब लोगों को कह दो जैसे पुल अब पत्थर लाने की जरूरत नहीं। हनुमान जी हिमालय से द्रोण के पुत्र ये गिरिराज जी को ला रहे थे। बहुत ही अलबेले सुंदर नाना प्रकार के कुंजों से कंदराओं से भरपूर मानसी गंगा कुसुम सरोवर गोविंद कुंड इत्यादि से बड़े सुशोभित हो रहे थे। सुंदर सुंदर उसमें कुंज लगे हुए थे। देख करके उन्होंने उठा लिया और वहीं से कूदे जा रहे थे शैतपांद रामेश्वर। जब यहां पर पधारे तो कोई दूत आकर के कहा, जब प्रभु ने कहा है जो जहां से पत्थर लाए वहीं पर रखा है, पुल बन चुका, आप जरूरत नहीं है। ऐसे सुनते ही हनुमान जी ने यहां पर उनको ला रहे थे, बस इसी जगह में रखा। इसी जगह में क्यों रखा, ये प्रभु की इच्छा। तब से ये गिरिराज जी यहां है। एक और भी पुराण में उपाख्यान मिलता है। किसी समय काशी में एक ऋषि रहते थे, उलस्त ऋषि, बड़े तपस्वी सिद्ध महात्मा। उन्होंने देखा जे काशी उजड़ी हुई नगरी जैसी है, कोई वन नहीं है, जंगल नहीं है, कोई पर्वत नहीं है, केवल गंगा जी हैं। इसलिए कोई यहां पर पर्वत होता, वनों जंगलों से हिरणों से क्वेले जहां पर कुहकती, यहां पर मयूर नृत्य करते, जहां पर पशु पक्षी कलरव करते, यहां पर बड़े बड़े साधु संन्यासी लोग वहां पर रह करके तपस्या भजन करते। इस स्थान को ऐसा मनोरम बनाना है। वो भूमंडल में चारों तरफ में भ्रमण करते रहते थे, उनको याद आई ये वहां पर द्रोण के पुत्र ये हैं गिरिराज, वहां पर चलना चाहिए। गए उनसे मांगा, जैसे विश्वामित्र जी ने राम को मांगा, ऐसे ही उन्होंने द्रोण से उन्होंने मांगा, ये अपने पुत्र को हमें दे दो, हम इसे काशी जो प्रसिद्ध तीर्थ है, शंकर जी वहां रहते हैं, इसलिए आप दे दीजिए। उन्होंने, मेरा बेटा अब बड़ा हो गया है, आप उससे पूछ लीजिए। उन्होंने कहा जी देखो तुम्हारे पिताजी कह रहे हैं, इसलिए तुम हमारे साथ में चलो। वो जानते थे कि बड़े ये सिद्ध महात्मा है, इसलिए डरते भी थे जो कहीं अभिसंपात न कर दें। इसलिए उन्होंने कहा कि मैं चलूंगा, चलने के लिए तैयार हूं, पिताजी कह रहे हैं। जब तब एक शर्त है, आप अपवित्र होकर के हमें कभी भी धारण न करेंगे, और जहां रख देंगे मैं वहां से उठूंगा नहीं। कहे ठीक मैं मानता हूं, लेकर के चल पड़े। जब यहां आए तो उनको लघु शंका हुई, बड़े जोर से पेशाब की इच्छा, उन्होंने झट रख दिया किसी स्थल पर, लक्षण का इत्यादि करके स्नान किया, और स्नान करने के बाद में उन्होंने कहा जब हमारे हथेली में आ जाओ हम तुम्हें ले चलेंगे काशी, अब तो मैं नहीं जा सकता। उन्होंने सोचा ये पर्वत ही नहीं है, जितने भी हम पशु पक्षी कीट पतंग वृक्ष लता गुल्म छोटे छोटे देखते हैं, सब में प्राणी आत्मा है, अपने अपने कर्मों के अनुसार में सब उसमें प्रवेश किए हुए हैं, कर्मों का सभी लोग फल भोग रहे हैं। इसलिए उन्हीं जैसे लगने वाले ये गिरिराज गोवर्धन नित्य लीला के वो कृष्ण के परिकर हैं, किंतु दिखते हैं पहाड़ जैसे। जमुना जी विशाखा जी हैं, किंतु दिखती है नदी जैसी। यहाँ के पेड़ पर जितने हैं वो सब बड़े बड़े ऋषि महर्षि लोग हैं। अभी हमने देखा है, सुना है और ग्रंथों में भी लिखा,
यहाँ राधा कुंड के समीप में, वहाँ पर राधा कुंड और श्याम कुंड के बीच में पांच पेड़ थे, पांच या छह, अर्जुन, भीम, नकुल, सहदेव, युधिष्ठिर और द्रौपदी जी तपस्या कर रहे हैं। कृष्ण का संग द्वारका में मिला, हस्तिनापुर में मिला, किंतु कृष्ण लीला में प्रवेश नहीं कर सके। इसलिए ऐसे लोग भीम, अर्जुन इत्यादि, युधिष्ठिर महाराज, द्रौपदी इत्यादि सब तपस्या कर रहे हैं वृक्ष बन करके, और रघुनाथ जी से कहा, रघुनाथ दास जी हमें मत कटाएंगे, तो ये सब पेड़ वृक्षों को मत समझना। ऐतिहासिक लोग प्राय नास्तिक होते हैं, उनकी समझ में ये चीजें नहीं आएंगी। साइंटिस्ट लोग भी प्राय नास्तिक होते हैं, वे शरीर को और जो ऊपर के जो मैटर है इसके संबंध में कुछ कर सकते हैं, किंतु ये भी कहां से आई रिसर्च नहीं कर सकते, इसलिए ये लोग नहीं समझ पाते। ये तो भजन के प्रभाव से, भगवान की करुणा से, आत्मज्ञान होने पर इन चीजों को हम समझ सकते हैं, अन्यथा नहीं। ये साधन की चीज है, मां जहां पर मन बुद्धि जब वहां पर नहीं पहुंच सकता, अवांग मनसो गोचरा, बुद्धि के द्वारा जितना भी हम कसरत करेंगे वो सब मेटेरियल होगा, वो कभी भी चिन्मय नहीं हो सकता। इसलिए बुद्धि को छोड़ करके वाल्मीकि जी ने लाखों वर्ष तपस्या करके भगवान राम की महिमा पहले ही जान लिया। व्यास जी ने भक्ति जोगेन मनसा सम्यक पढ़िते अमले अपश्यत पुरुषम पूर्ण माया, ये भजन साधन के द्वारा लाखों वर्षों की उपलब्धि के बाद में इस चीज को हम लोग समझ सकते हैं। इसलिए गिरिराज जी केवल पर्वत नहीं, उनको ला करके रखा, फिर उन्होंने कहा जी हमारे हाथ पर चढ़ जाओ। उन्होंने कहा जी अब तो नहीं, अब तो आपने कहा था मैं यहीं पर रहूंगा। क्यों रहोगे? कृष्ण आविर्भूत होने वाले हैं, बड़ी मनोहारी लीलाएं होंगी, ये कृष्ण स्वयं भगवान हैं, और जितने अवतार हैं वो अवतार हैं, वो अंशी हैं और ये अंश हैं, ये अंशी हैं कृष्ण, बाकी सब उनके। एते चांस कलापुंस कृष्णस्तु भगवान स्वयं। इसलिए कृष्ण की मनोहारी लीलाएं हम यहाँ पर दर्शन करेंगे। आप भले ही हमको अभी संपात कर दें, किंतु मैं यहां से तिल मात्र भी इधर उधर नहीं होऊंगा, ऐसा सुन करके कह जब तुम नहीं चलोगे तो नहीं, अब तो मैं यहां से नहीं जाओ, अब से तुम प्रतिदिन तिल तिल भर छोटे छोटे आप क्रमशः होते जाएंगे, क्षीण होते जाएंगे और पृथ्वी में चलते चले जाएंगे, और जिस समय घोर कलयुग आएगा उस समय में आपको कोई ऊपर से नहीं देखेगा, आप क्रमशः नीचे चले जाएंगे। कहे ठीक है, ओम अस्तु तथास्तु, यह लेना हमको मंजूर है, किंतु इस स्थान को जो कृष्ण का दिव्य भूमि है, चिन्मय भूमि है, इसको मैं छोड़ने के लिए राजी। ये गिरिराजी नहीं, ये गिरिराजी महाराज जी ने भी बतलाया जो वो कृष्ण ही है, किंतु कृष्ण अचिंत भेदाभेद थोड़ा सा है, अचिंत भेदाभेद भगवान है और उनके सेवक भी हैं, इसलिए स्वयं भगवान होते हुए भी भगवान के नित्य दास हैं और सेवक हैं। इसलिए गोपियों ने इनको कहा हंताय मद्रावला हरिदास वर्जा, आप भगवान के प्रिय सेवक हैं, लोग आकर के ये मनोती करेंगे ये कृष्ण हमारा बेटा सुख से रहे, ये नंद बाबा यशोदा भी आकर के आपकी पूजा करेंगे, इसलिए सारे ब्रजवासी लोग इंद्र की पूजा छोड़ करके इनकी पूजा आरंभ की। किस लिए? नंद बाबा यशोदा जी ने और उनके समवयस्क जो गोपाल थे, जे हमारा बेटा लाडला बेटा कृष्ण अच्छी तरह से रह सके, असुरों के आक्रमण से वो बच सके, उसको कोई भी हरा न सके, वो नित्य सौंदर्यमय बना रहे, सुख से रहे। कृष्ण को गोपी लोग कभी भी भगवान नहीं मानते थे, वो तो मथुरावासी और द्वारकावासी उनको भगवान मानते हैं, आज जगत के वासी नंद बाबा यशोदा इत्यादि उनको लाडला बेटा जो कि करवट में नहीं ले सकते, ऐसा भगवान की वो कृष्ण की सेवा करते थे। स्वयं भगवान की सर्वोत्तम स्थिति में कृष्ण है, तो भी
गोपी लोग उनको प्रार्थना करने गिरिराज जी को यहीं पर भोग चढ़ाया, 56 प्रकार के अन्नकूट का यहाँ पर किया। प्रसन्न होने पर कृष्ण ने अपना रूप वहाँ पर दिखलाया, वो चतुर्भुज रूप कृष्ण का प्रकाश विग्रह, और अपने उस समय बंसी लिए हुए, मोर मुकुट धारण किए हुए, त्रिभंग ललित रूप में खड़े हुए, गोपियों के प्यारे, किसी के प्रियतम, किसी के सखा, किसी के बेटा, बेटे किसी के कुछ, भाई किसी के कुछ, गायों के प्यारे, और वहां पर गोवर्धन को धारण किए दे रहा। सखाओं ने कहा, ये तुमने धारण कहाँ किया, ये तो हम लोगों ने लठिया लगा दी थी। और प्रौढ़ गोप ने क्या कहा, तुमने धारण नहीं किया, ये तो नंद बाबा की तपस्या है, नारायण की तपस्या की थी, उसके प्रभाव से नारायण तुम्हारे हाथों पर अंगुलियों पर उठ गए हैं, तुम अभिमान मत करना जो मैंने किया। और गोपियों ने कहा, गिरिराज यदि आप नीचे यदि उतर आए और भार होंगे तो हम अपनी आंखों से आपको जला देंगे। और बाएं हाथ में इसलिए कि कृष्ण का बाया अंग राधिका जी हैं, और उसका बाया का बाया इसलिए कनिष्ठ उंगली पर, अतः कृष्ण ने उठाया, उनकी शक्ति ने उठाया, राधिका जी ने उठाया, इस चीज को दिखलाने के लिए। गिरिराज जी की कितनी महिमा बतलाई है शास्त्रों में, मैं उतना ना जाकर के अभी लौकिक दो एक उदाहरण आपको दूं जो कि साधारण आदमी इस चीज को समझेंगे। आज से 25-30 वर्ष पहले, 25 नहीं करीब 50-60 वर्ष पहले, एक राजस्थान से एक कुबड़ी लड़की आई जो चल नहीं पाती थी, एकदम कुबड़ी, उसका ये मेरुदंड ही नहीं था। घर वालों से कहा, जी हमको गिरिराज में पहुंचा दो, वहीं पर मर जाऊंगी तो मर जाऊंगी। उन लोग ले आए और उसको बैठा दिया, और बाकी लोग सब परिक्रमा उनकी करने लगे, और वो बैठ करके, हे गिरिराज जी आप कृपा कीजिए, मैं आपकी मैं भी परिक्रमा दे सकूं। प्रार्थना करते करते रोने लग गई। उसने सोचा, अच्छा मैं जरा खड़ी होकर के देखूं जी खड़ी हो सकती हूं कि नहीं। हे गिरिराज जी की, गिरिराज जी की जय हो, जय गिरिराज धारण। और वो धीरे धीरे उठना आरम्भ की, तो सचमुच में उठ करके हिलती डुलती खड़ी हो गई। वाह मैं खड़ी आज हो गई, बहुत मुश्किल ये तो पड़ी, गिरिराज जी की बढ़िया। तो उसने वहीं पर प्रणाम किया और फिर सरक करके फिर प्रणाम किया, कहा जैसे मैं ऐसे ही प्रणाम करूंगी दंडवती। 6-7 महीने के तक परिक्रमा किया, और फिर जबकि वहीं पर आकर के दान घाटी में पूरी उसने की, जब तक जीवित रही 60 वर्ष तक उसने किए। लोग उसको अपने आप उसके पास में भोजन इत्यादि सब भेज देते। अभी 5-7 वर्ष या 10 वर्ष हुआ है, अभी अभी उसका मथुरा में देहांत हुआ या यहीं पर हुआ, और वहाँ वाले मथुरा वाले सब लेकर के और वहाँ पर उत्सव किया, हमको भी बुलाया। मैंने कहा कि क्या बात है, तो हमको बतलाया। अभी प्रति वर्ष वो लोग करते हैं, ये तो एक संसारी की एक बातें कहा। रूप सनातन गोस्वामी जैसे विट्ठलाचार्य बलदेव उनके बल्लभाचार्य के पुत्र, उसके पहले रामानुज मध्य इत्यादि जो हम जितना प्राचीन इतिहास देखते हैं, अरे मैंने स्वयं कृष्ण को देखिए, ब्रजवासी लोग लड्डू खाते हुए, पकवान खाते हुए, पूरी खाते हुए, कोई नहीं चल सकता, गाड़ियों में भी बैठ करके, और गिरिराज जी का महिमा का गुणगान करते हुए, और परिक्रमा कृष्ण ने किया। कृष्ण की अभिलाषा भी गिरिराज जी पूर्ण करते हैं, और लोगों की तो जैसा करते ही करते हैं। इसलिए यदि कोई परिक्रमा करता है गोवर्धन गिरिराज जी की, गिरिराज जी वहां पर समीप किसी न किसी रूप में आ जाते हैं, एकदम इसको सत्य परम सत्य मानिए, जरूर आएंगे और आकर के जानना चाहेंगे ये इसकी क्या इच्छा है, जरूर जानना चाहेंगे। यदि आपने बोल दिया कोई प्रार्थना से, यदि पत्थर के ऊपर में पत्थर रख दिया तो समझ जाएंगे ये विवाह चाहता है, घर जाना बनाना चाहता है। यदि दो पेड़ों के डालियों को यदि जोड़ दिया, दोनों लताओं को जोड़ दिया, तो उसमें ये विवाह करना चाहता है, ये विवाह करना चाहती है। यदि कोई कहे हमारा
रोग दूर हो जाए, ऐसी सांसारिक बातों को तो चुटकी बजाते हैं, वो कर देंगे। केवल एक चीज से थोड़ा चिंतित हो जाते हैं, क्या? यदि ये कहे कोई राधा कृष्ण की प्रेममयी मुझे भक्ति हो, विशेष करके ब्रजवासियों की जैसे कृष्ण के प्रति प्रीति थी, उनमें भी सखाओं की जैसे प्रीति थी कृष्ण में, और उन सखाओं से भी अधिक नंद यशोदा का कृष्ण के प्रति जैसा कोई कामना रहित प्रेम था, स्वच्छ निर्मल, और उनसे अधिक गोपियों का जैसा प्रेम था, वह प्रेम हमारे हृदय में प्रावीभूत हो। हे गिरिराज जी, आप कृपा करें। परमद मदन लीला कंदरे कंदरे ते रचयति नवजू द्वंद्वमस्मिन् नमन्दम् इति किल कर्णार्थक लग्नक तद्वयोर्मे निज निकट निवासम देहि गो। हे गिरिराज, यही हमारे गोस्वामी लोग प्रार्थना करते हैं, आपकी कंदराओं में, आपकी परिक्रमा के चारों तरफ में, लताओं में, कुंजों में, गुफाओं में आपकी ऐसी सुंदर सुंदर लीलाएं हुई हैं जो कि ब्रह्मा जी को देखने का, शंकर जी को देखने का भी सौभाग्य नहीं हुआ। वो लीलाएं हमारे हृदय में स्फूर्ति है, हमारा जीवन धन्य हो। इसलिए गिरिराज जी इस प्रार्थना को सुनकर के थोड़ा सा चिंतित होते हैं, ऐसा दुर्लभ वस्तु दूं या ना दूं, किंतु बार बार ऐसी यदि इच्छा हो गिरिराज जी अवश्य दे देते हैं। पांच चीजों को बतलाया गया जो ब्रज का प्रेम देते हैं, एक जमुना जी, दूसरे ये गिरिराज जी, राधा कुंड, श्याम कुंड, वृंदा देवी, ललिता देवी, विशाखा देवी, ये सब इन चीजों को दे सकते हैं, दूसरे देने की सामर्थ्य नहीं है। संसार में इससे बढ़ करके और कोई लाभ नहीं हो सकता है, ये गिरिराज जी पूर्ण करते हैं, सहज रूप में ये दे सकते हैं। इसलिए हमारे जितने भी गोस्वामी हैं भक्ति की लालसा करने वाले, सब गिरिराज जी की तलाटी में लोगों की झूठी रोटी लेकर बिना खाए पिए, बिना सोए गिरिराज जी की तपस्या यहां पर करते थे, तब ऐसा प्रेम मिल सकता है। इस चीज को इस रूप में समझिए, हमारा धर्म कृष्ण का सेवा, कृष्ण की सेवा या कृष्ण का प्रेम है। प्रेम ही जगत का धर्म है और दूसरा कुछ नहीं। इसी प्रेम को पहले साधन भक्ति, भाव भक्ति, और अंत में इसे प्रेम कहा गया है। यह प्रेम किसी न किसी रूप में जगत के समस्त प्राणियों में है। एक बाघ के अंदर भी वो प्रेम है, वो अपनी पत्नी या बच्चों से प्यार करता है, किंतु है करता है, दूसरों को तो मार करके खा जाएगा, किंतु प्रेम उसमें है। ठीक, प्रेम उसमें है। उसी प्रकार संसार में ऐसा कोई प्राणी नहीं है जिसमें, कुत्ते में भी प्रेम है, अपने बच्चों से प्यार करता है। इसमें धर्म का कोई भी नहीं है, ये हिंदू धर्म है कि ईसाई धर्म है, क्रिश्चियन धर्म है, कोई भी हो, ईसाई हो, क्रिश्चियन हो, बौद्ध हो, कोई भी हो, उसके अंदर में जरूर प्रेम रहेगा। यही प्रेम ही आत्मा का धर्म है, उसमें ये सब डिवीजन नहीं है, उसमें कोई हिंसा द्वेष नहीं है परस्पर। इसलिए गिरिराज वो प्रेम दे सकते हैं, जबकि जगत में वो सब चीजें नहीं है, ईर्ष्या द्वेष कलह कुछ नहीं। हमारे चैतन्य महाप्रभु जी आए इस जगत में, उन्होंने कहा सन्यासी हो, ब्राह्मण हो, शूद्र हो, यहां तक कि दूसरे जाति वाले हो, कोई भी हो, इस प्रेम धर्म का पालन कर सकते हैं। इसलिए जगत में नाम प्रचार किया, क्या? हरे कृष्ण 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 हरे राम, जय भड़, जय भजे सही पड़ो, अभक्त ही न छाए, कृष्ण भजने जाति कुल नहीं विचार, जाति कुल इत्यादि का कोई भी विचार नहीं है, कोई भी आकर के कृष्ण का भजन कर सकता है, इसमें आत्मा का धर्म है, यही प्रेम धर्म है। चैतन्य महाप्रभु जी ने इसी की शिक्षा दी, श्रीमद् भागवत में भी इसी का वर्णन किया गया है। हम लोग उसी प्रेम के लिए, आत्मधर्म के लिए इस जगत में हम यहाँ पर आए हैं। गिरिराज जी हम पर सब पर कृपा करें जो हम लोग इसी को समझ सकें।
मैं समझता हूँ गिरिराज जी की वही सेवा होगी, बड़े बड़े लोग जो आजकल चाहते हैं सुंदर सुंदर रूप में पेड़ हों, कुंज पहले जैसे कुछ हों, मयूर यहाँ पर फिर आए। 50 वर्ष पहले हमने देखा जी हिरणे फुदक रही हैं, आज वह हिरणे कभी देखने में भी नहीं मिलती। पहले नील गाय भी अधिक थी, अब नील गाय को तो कोई बात ही नहीं। मयूर कहाँ हम अभी 2-3 दिन से कभी कभी सुनते हैं केका केका। कोयलों की ये आवाज ही नहीं सुन पाती, हिरण कभी नहीं देख पाते, और सब पशु पक्षियों की तो बात क्या है। हमारे माननीय ये क्या नाम नहीं ये यहाँ मोदी जी हमसे कह रहे थे हम क्या सेवा वहां करें, मैंने ये इस सब चीज को ऐसे विकसित किया जाए जो लोग आए उनका हृदय परम पवित्र हो जाए, ब्रज की कुछ महिमा देखें। आज ब्रज में कहीं भी हिरणे नहीं, वो सब चीजें नहीं। जैसे साधु संत लोग निष्कपट होकर के बिना किसी संसारिक लालसा के यहां पर रह करके भजन करते थे, उन चीजों को तो हम लोगों ने ही जो देखा है 50-60 वर्ष पहले, वो सब चीजें लुप्त हो गई। यहाँ अब कहीं कुंजी नहीं दिखते, 50 वर्ष पहले हमने देखा है इधर पे पुछरी की तरफ में जो गिरिराज जी का पूंज के समान है बहुत सुंदर वन था, वहां आकर्षक उसमें हिरणे ते रहती थी, मयूर सब घूमते रहते। तो यदि इस प्रकार का हम लोग वातावरण करें प्रस्तुत, इनकी रक्षा हो सके, इनकी स्मृति को हम लोग रक्षा कर सकें, तो हमारी ये सेवा हो, यहाँ पर साधु संत ये सब आकर के अच्छी तरह से भजन कर सकें। इसलिए हम लोग इनसे प्रार्थना करते हैं, गिरिराज जी से प्रार्थना करते हैं कि वो हमारे ऊपर में कृपा करें और इन लोगों को भी ऐसी प्रेरणा दें जैसे कि गिरिराज जी की पहले जैसे मनोहर घाटियां और ये सब चीज़ों का। आज यही कह करके वक्तव्य समाप्त करता हूँ। मैं अपने माननीय डीएमजीएमसी का ये 2-1 शब्द कुछ हम लोगों के सामने प्रस्तुत करें। परमात्मा के रूप में विराजमान श्री गिरिराज श्री गोवर्धन महाराज के श्री चरणों में मेरा कोट से प्रणाम है। परम पूज्य संत श्री नारायण जी महाराज तथा उनके सहयोगी संत के श्री चरणों में मेरा प्रणाम है। मित्रों, आप सभी वैष्णव जो कृष्ण के भक्ति में यहाँ बैठे हुए हैं, आपके हृदय में विराजमान भगवान राधा कृष्ण को मेरा कोटि से प्रणाम है। मेरा ये सुखद संयोग कहिए या मेरा सौभाग्य कहिए कि मैं आज दीपावली के अवसर पर मानसी गंगा में दीपदान करने और दर्शन करने की लालसा से यहाँ आ गया था। मुझे ज्ञात हुआ कि आप लोग भी यहाँ विराजमान हैं, तो एक संत के दर्शन करने के हेतु मैं यहाँ आया हूँ। मुझे आपके इस जलसे में थोड़ी देर सम्मिलित होकर के बहुत प्रसन्नता हो रही है। जब से मैं इस जिले में आया हूँ बार बार मेरे मन में यही कष्ट होता है कि हम ईश्वर के स्वरूप को किस तरह से बचा नहीं पा रहे हैं, उसकी रक्षा क्यों नहीं कर पा रहे हैं। गोवर्धन और यमुना जी तो साक्षात परमात्मा के स्वरूप में आज भी उसी स्वरूप में स्थित हैं जो कृष्ण अवतार के समय थे। प्रकृति और काल के धर्म के अनुसार
स्वतः ही ईश्वर भी अपने स्वरूप में परिवर्तन करता रहता है, लेकिन गिरिराज जी और यमुना जी तो साक्षात उसी स्वरूप में ही है। जैसा अभी संत शिरोमणि ने कहा कि हमारी दृष्टि जितनी अधिक जा पाती है उतने ही हम उसके स्वरूप का दर्शन कर पाते हैं। हमारी अनंत जन्मों की जीवात्मा स्वरूप जो संगत वासनाएं हैं उनके कारण ही हम परमात्मा के स्वरूप को अनुभव नहीं कर पाते। क्रमशः ईश्वर भक्ति के माध्यम से, परमात्मा की भक्ति के माध्यम से उसकी कृपा का आलम्बन लेकर के हम अपने वासनाओं का प्रक्षालन करते हुए ईश्वर के सानिध्य का क्रमशः अनुभव करते हैं, और संत कृपा और गुरु कृपा के माध्यम से वह ईश्वर जो निराकार है, जो अव्यक्त है, जो इस चराचर जगत का आधार है, जो स्वयं जगत ही है, अद्वैत वेदांत जहां जाकर के शांत हो जाता है, उसके अतिरिक्त जिसकी सत्ता कही नहीं जा सकती, उसका भी साक्षात्कार भक्त और संत प्रेम धर्म के माध्यम से, प्रेम के माध्यम से उस परमात्मा को अवतरित कर लेता है। अग्नि जैसे माचिस के रूप में आपके जेब में भी है, मेरे जेब में भी माचिस के रूप में अग्नि सुरक्षित रखी हुई है, लेकिन मैं नहीं कह सकता कि मेरे जेब में आग रखी हुई है। लेकिन अगर उसे आप माचिस को निकालें तीली को और उसके घर्षण करें तो अग्नि पैदा हो जाती है। उसी तरह से वह व्यक्त निराकार परमात्मा प्रेम धर्म का भक्ति का आश्रय लेकर के कृष्ण रूप में अवतरित हो जाता है, फिर लीलाएं भी करता है, गोपियां उसे नाच भी नचाती हैं, फिर वो समस्त लीलाएं करता है जो इस जगत का आधार है, जो इस चराचर जगत का वेदांत का ब्रह्म है, उपनिषदों का ब्रह्म है, जहां बुद्धि गम्य नहीं है, वह स्वयं ही सगुण अवतार लेकर के हमें सुलभ हो जाता है। तेसा हम सुलभ पार्थ नित्य युक्त से योगिना, भगवान ने कहा ये दिव्य बहुत दुर्लभ हो, लेकिन नित्य योगी, भगवान ने कहा जो मुझे हृदय में धारण किए रहते हैं उनके लिए सुलभ पार्थ मैं सुलभ हूं। सततम कीर्तयन्तो मां ये जना पर्युपासते, वो मुझ में ही तुष्टि पाते हैं, मुझ में ही रमण करते हैं, मेरी ही चर्चा करते हैं, उठते बैठते कृष्ण के अतिरिक्त दूसरा कोई भाव न उनके हृदय में उत्पन्न होता है न उनकी बुद्धि में आता है, उन्होंने अपने मन को बुद्धि को भी गिरवी रख रखा है। मई एव मन आधस्त मम मई बुद्धिम निवेश निवशिष्यसि मई एव अथ ऊर्धम न संशय, मन और बुद्धि जब परमात्मा में ही गिरवी हो जाती है, उसी में स्थित हो जाती है, तो परमात्मा के अतिरिक्त कुछ भी दिखाई नहीं पड़ता। यो माम पश्यति सर्वत्र सर्वं च मयि पश्यति तस्याहं न पश्यामि स च मे न पश्यति। आप क्रमशः भगवान के नाम कीर्तन से, भक्ति मार्ग से, उसकी लीला कथाओं से अपनी वासनाओं को क्षय करते हुए, हम सनई सनई ईश्वरोन्मुख बुद्धि धारण करते हुए बहु नाम जन्मनामंति ज्ञानवान मां प्रपद्यते वासुदेव सर्वमिति सम आत्मा सुगर्भा। अनंत जन्मों की पुण्य होने के बाद केवल कृष्ण ही दिखाई पड़ता है, कृष्ण के अतिरिक्त कुछ नहीं दिखाई पड़ता है। महाप्रभु चैतन्य समुद्र भी देखते थे तो कृष्ण देखते थे, यमुना को देखते थे तो बेहद होकर के उसके रंग को देखकर समझते थे तो श्याम है, श्याम रंग भगवान का है, आकाश का रंग देख करके रामकृष्ण परमहंस भाव विवल होकर गिर पड़ते थे। यह प्रकृति का परमात्मा में समर्पण है, भाव समाधि के माध्यम से समस्त प्रकार की चेतना उसी परमात्मा में समर्पित हो जाती है। फिर देखना नहीं रहा, फिर जानना नहीं रहा, केवल हो जाना है। कृष्ण के स्वरूप को देखते हुए रहते हुए उसी में प्रवेश कर जाने की स्थिति होती है। इस तरह से परमात्मा शरणागत के मार्ग से उपलब्ध हो जाता है, उसके अतिरिक्त कुछ भी नहीं है, उसके अतिरिक्त कुछ भी नहीं है। केवल व्यावहारिक रूप से देखा जाए तो यह संसार में प्रकृति और पुरुष दो सत्ता है, परमात्मा अपनी प्रकृति के माध्यम से संसार में प्रकट है, यह केवल व्यावहारिक संसार की सत्यता के आधार पर कहा जा सकता है। यदि सिद्धांत की दृष्टि से देखा जाए, अनुभव की दृष्टि से देखा जाए,
तो परमात्मा के रूप दूसरी कोई सत्ता नहीं है, परमात्मा अपनी प्रकृति में स्वतः ही प्रकट है। यह जितना भी चराचर जगत है जड़ चेतनमय है, यह केवल परमात्मा ही है, इसके अतिरिक्त कुछ भी नहीं है। हमारी जब यही स्थिति हो जाएगी तब हम भक्त के माध्यम से अद्वैत भक्ति में स्थित होंगे। अद्वैत भक्ति क्या है? शिव होकर शिव की उपासना करना अद्वैत भक्ति है, आत्मा में स्थित होकर आत्मा की उपासना करना ही अद्वैत भक्ति है, कृष्ण होकर कृष्ण की उपासना करना अद्वैत भक्ति है, गोवर्धन स्वयं कृष्ण होकर के कृष्ण की उपासना करना अद्वैत भक्ति है। कृष्ण ही गोवर्धन है और गोवर्धन की उपासना स्वयं कृष्ण कर रहे हैं, यह क्या लीला विलास है। केवल हम अपने ही प्रतिबिंब से खेलते हैं, अपने ही प्रतिबिंब की उपासना करते हैं। मित्रों, जब उस महाचैतन्य के साथ हम एकाकार हो जाएंगे तब वह विराट अनंत परमात्मा हमारे साथ उठता है, बैठता है, खाता है, पीता है, हमारा सामान ढोता है, हमारे पीछे पीछे चलता है और बाद में वो अपने भक्तों के पीछे पीछे चलता है। महाराष्ट्र के संतों ने, यहाँ के भारतवर्ष के तमाम संतों ने यह प्रमाणित कर दिया है कि परमात्मा उनके बस में है। वेदांत चिल्ला चिल्ला कर कहता है, भागवत चिल्ला चिल्ला करके कहती है कि मैं अपने भक्तों के पीछे पीछे घूम